विशाळगड येथे झालेल्या घटनेचा हिंगोली एमआयम पक्ष आणि शहरातील उलमा हिंद ग्रुप आणि मुस्लिम समाजाच्या वतीने हिंगोली जिल्हाधिकारी यांना निवेदन देऊन निषेध नोंदवण्यात आलेला आहे विशाळगड येथे जो हिंसाचार झाला त्यामध्ये ज्या मुस्लिम कुटुंबाचे नुकसान झाले आहे त्यांना सर्वोच्च न्यायालयाच्या निर्देशानुसार आर्थिक नुकसान भरपाई द्यावी घटनेची सखोल चौकशी करून सर्व दोषींवरती कायदेशीर कारवाई करावी अशी मागणी एमआयएमच्या वतीने हिंगोली शहरातील उलमाय हिंदच्या वतीने करण्यात आली आहे विशालगढ़ गाज़ापुर पर 14 जुलाई सन 2024 को जो घटना हुई है वो पूरे महाराष्ट्र को शर्मसार करने वाली घटना है किसी भी मजहब का या किसी भी धर्म के मानने वालों का जो पवित्र स्थल होता है उसको तोड़ना वहाँ पर जाकर किसी की धार्मिक भावनाओं को तकलीफ़ और आहत करना ये पूरे महाराष्ट्र को शर्मसार करने वाली घटना है आपने वीडियो में देखा होगा छोटे छोटे मासूम बच्चे महिलाएं रो रही है मुझे तो सिर्फ इतना लगता है कि जिन लोगों ने लोकसभा के अंदर एम एम फैक्टर ने मराठा और मुस्लिम फैक्टर ने बहुत बड़ा असर किया और महाराष्ट्र उनका पहला टारगेट है ये भी हो सकता है कि मराठा समाज और मुस्लिम समाज में दूरियाँ बनाई जाए इसलिए ऐसा कुछ उस रैली में किया गया जिससे मुसलमानों को तकलीफ पहुंचे और ये दोनों समाज एक दूसरे से लड़ जाए या आजू बाजू या आमने सामने आ जाए हम महाराष्ट्र शासन से ये गुजारिश कर रहे हैं कि ये मुल्क जो है वो संविधान से चलेगा जो लोग मराठा मुस्लिम इतिहाद को तकलीफ पहुंचाना चाहते हैं महाराष्ट्र पुलिस कड़ी कार्रवाई करे और जो लोग इनके पीछे हैं और लोकसभा के बाद से मुगलाई के नाम पर मुसलमानों को टारगेट कर रहे कभी इसको मार दिए कभी उसको मार दिए अब महिला बच्चों तक आ गए उनको सजा दीजिए आप ये मुल्क जो है वो संविधान से चलेगा डॉक्टर भीमराव साहब अंबेडकर ने जो संविधान इस मुल्क को दिया उस संविधान से ये मुल्क चलेगा कोई ताकत पे नहीं चला सकता कोई जोर जबरदस्ती करके नहीं चला सकता हिंगोली एम आई एम ऐसी जिलाध्यक्ष हाजी बुरहान पहलवान शहर जिलाध्यक्ष इब्राहिम खान नगर शेख शकील मौलाना जुनेद उल रहमान आजाद कश्मीर मौलाना हफीज नसरुल्ला रहमानी मुफ्ती काझी फैमुद्दीन अश्रफी आणि शहरातील सर्व मुस्लिम बांधवाच्या वतीने जिल्हाधिकारी यांना निवेदन देऊन निषेध नोंदवण्यात आला आविषयक एम न्यूज हिंगोली